आज हम समझेंगे कि ट्रैक्टर के चक्के को मोटा क्यों बनाया जाता है। इसके बहुत सारे कारण हैं, परंतु हम हाईलाइटेड कारण को ही आपको पॉइंटेड करेंगे। पहला कारण ये है कि खेतों जो होती हैं गीली, सूखी, चिकनी मिट्टी इत्यादि में चलना पड़ता है ट्रैक्टर को, इसलिए उसके ट्रैक्टर की पकड़ मजबूत करने के लिए उसको मोटा टायर लगाया जाता है। दूसरा कारण है यह है कि ट्रैक्टर को भारी भरकम लोड लेकर जाना पड़ता है एक जगह से दूसरी जगह पर, इसलिए ट्रैक्टर के मोटे चक्के को लगाया जाता है। तीसरा कारण यह है कि झटके को कम करने के लिए यदि टायर का आकार बड़ा कर दिया जाए तो जो भी छोटे छोटे गड्ढे या फिर पत्थर आएंगे उस पर आसानी से चल पाएगा और झटके कम लगेगा, इसलिए ट्रैक्टर के चक्के को बड़ा या मोटा लगाया जाता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो, बाय।